हेलो फ्रेंड, देखिए आज का इस वीडियो में आपको बताना है कि फाइंड द सम ऑफ ऑड नंबर, मतलब कि आपके पास विषम नंबर या ऑड नंबर का सम क्या होगा, कैसे आप निकालिएगा। अब ये देखिए, ये आपको ट्रिक से बताया जाएगा। इसमें करना क्या होगा, आपका ये ऑड नंबर है, ठीक है ना, 1 + 3 + 5 + 7। इसमें करना क्या होता है, काउंट कर लीजिए कितना ऑड नंबर है इसमें, 1 2 3 4। जितना भी नंबर है आपको उसको क्या करना है, उसका स्क्वायर कर देना। 4 है तो 4 का स्क्वायर कर देंगे, कितना हो जाएगा आपका 16। इसको जोड़ने पर आपको क्या आएगा, 16, इसका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे कितना नंबर है, 1 2 3 4 5 6 नंबर है, मतलब कि क्या करेंगे, 6 का स्क्वायर, 6 का कितना, 36 36। इसको जोड़ने पे आपको कितना आ जाएगा, 36 नंबर आ जाएगा, ठीक ना। और आपको बताना तीसरा नंबर जो आपका कमेंट बॉक्स में, आपको कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।